टीचर थे। बचपन में भूपेंद्र को संगीत से कोई लगाव नहीं था, लेकिन हर परिवार में होता है कि पिता चाहता है कि बेटा उसके नक्शे कदम पर चले, इसलिए पिता चाहते थे कि वह संगीत के क्षेत्र में जाएं। और स्ट्रिक्ट भी थे, जिसकी वजह से भूपेंद्र को भी अपने भाई बहनों की तरह संगीत की शिक्षा लेनी पड़ी और साजों पर उंगलियां छेड़ते छेड़ते संगीत से हो गया एक दिन प्यार। और बहुत कम उम्र में ही भूपेंद्र ने संगीत में महारत हासिल कर ली। पढ़ाई के लिए वो दिल्ली आ गए और वहां कॉलेज में पत्र पत्रिकाओं में छपने वाली कविताओं और गजलों को कंपोज करके खुद गाते और दोस्तों को सुनाते और खूब वाहवाही लूटते महफिलों में। ये वाहवाही धीरे धीरे शोहरत में बदल गई और फिर दिल्ली रेडियो पर गाने लगे। उनकी गजलें लोगों की जुबान पर चढ़ गईं। तभी अपनी दिल्ली के सफर के दौरान चेतन आनंद और मदन मोहन ने उनकी आवाज रेडियो पर सुनी। दोनों को भूपेंद्र की आवाज में एक अलग सी कशिश का एहसास हुआ, डिफरेंट वॉइस उनको लगी। भूपेंद्र को मुंबई ले आए वो। चेतन आनंद पर भूपेंद्र की आवाज का जादू इस तरह छाया कि उन्होंने तो ये ऐलान भी कर दिया कि आई एम गोइंग टू मेक अनादर सिंगिंग सहगल इन द फिल्म इंडस्ट्री। यही नहीं, आखिरी खत में भूपेंद्र के गाए गीत को चेतन आनंद ने उन पर ही पिक्चराइज्ड भी किया। पर भूपी साहब को एक्टिंग का शौक बिल्कुल नहीं था, सो नतीजा ये हुआ कि आधी फिल्म में काम करने के बाद भूपेंद्र भग लिए दिल्ली। खैर साहब, कुछ दिनों दिल्ली में रहने के बाद ये जादू नगरी खींच ही लाती है, आ गए वापस बंबई और एसोसिएट हो गए आर डी बर्मन के साथ। आर डी बर्मन की ढेरों फिल्म्स में भूपी साहब ने बेहतरीन गिटार बजाया। मैं बताना भूल गया था कि बहुत अच्छे गिटारिस्ट बन गए थे इस पूरे प्रोसेस के अंदर। और भूपी आर डी बर्मन के खास दोस्त भी बन गए और आर डी बर्मन ने ही उन्हें गायक की दूसरी पारी शुरू करने का मौका दिया फिल्म परिचय में। भूपेंद्र का गाया गीत बीती ना बिताई रहना खूब चर्चित हुआ और उसके बाद भूपेंद्र एक के बाद एक सुपरहिट गीत देते हुए हिंदी सिनेमा में अपने पांव जमाने में कामयाब हो गए। तो आइए भूपेंद्र की संगीत यात्रा के साथ अब सुनते हैं उनका गाया हुआ ये गीत। बीती ना बिताई रहना,
बिंदी वाली रतियाँ जागी हुई अखियों में रात नई रहना बीती ना बिताई रहना बिरहा की जाई रहना भीगी हुई अखियों ने लाख बुझाई रहना बीती ना बिताई रहना युग जाए छोटी छोटी यादों के पल नहीं जाए युग आते हैं और युग जाए